साला किधर तेरी ये चिट्ठी गाली दे रहा है, गाली दे रहा है। वाह, चला लो बस। हाँ बंद हो गया। हाँ, वो का सिखा रहा है सिर्फ परिवार को हमारी ओर उसके मतलब का नहीं चल रहा उसके मौसी। मतलब का नहीं, आप बोल नहीं रहा ना, वो गुड्डा डांट रहा है। जो डांटने वाले होते हैं वो उनको बहुत अच्छे लगते हैं। लो प्रेमानंद जी चला दिए होंगे, बहुत जल्दी चला लेती है प्रेमानंद जी महाराज, धीरेन्द्र शास्त्री, ये सब बहुत जल्दी लगाना आता है। देवी गीत, भजन, कान्हा जी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है।